Hello friends, welcome to Net for Geeks. If you are visiting our channel for the first time, don't forget to subscribe our channel and press the bell icon to get the latest videos and updates. ऑलरेडी और 2 बैग अभी भी हमारे हैं पड़े, तो उसके लिए काफ़ी लंबी लाइन है। लोग अपना बैग जमा कराने आ रहे हैं और अब मुझे सुबह लाओ इतने बुरे दिन आ गए, 2 गुना लगान अभी आना है। देखो सबसे पहले फ्राइडे कभी भी आना, सुबह 7 बजे आ जाना, कभी आप टाइम से पा दे, वरना आप 3 घंटे लाइन में लगोगे, उसके बाद ही आप एंटर कर पाओगे। ध्यान है ना, फ्राइडे की छुट्टी रहती है, फ्राइडे को नहीं आना। So that's all about our journey from Delhi to Agra via Vrindavan. So the things which we need to take care during such kind of trips are: the very first thing, you should have a proper first aid kit with you plus a general medicine. सेकेंड थिंग, अगर आप किसी ओकेशन के टाइम में या किसी फेस्टिवल के टाइम में जा रहे हैं, मेक श्योर आपका रूम पहले से प्री बुक्ड हो, ताकि आपका जो मोस्टली टाइम है वो साइट सीन करने में स्पेंड हो, ना कि रूम ढूंढने। थर्ड थिंग, नेवर ट्रैवल ड्यूरिंग द नाइट्स बिकॉज इट इज़ नॉट सेफ एट ऑल, स्पेशली ऑन द हाईवेज लाइक यमुना एक्सप्रेस वे, जहाँ विंटर में आपको 5 से 6 फुट की विजिबिलिटी होती है। इतना ज़्यादा फॉग होने के कारण आपकी जो बाइक की स्पीड होती है 25 to 30 किलोमीटर पर आवर होती है, और जो डिस्टेंस हम 2.5 से 3 घंटे में ट्रैवल कर सकते थे, वो डिस्टेंस हमें ट्रैवल करने में लगते 5 से 5.5 घंटे। So these are the basic 3 things which every rider follows. So just follow the traffic rules and have a safe ride, guys. Signing off, Sandeep.